हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि स्नैपचैट में साउंड नहीं आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे एंड कैसे सॉल्व करेंगे, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए क्या करना होगा, स्नैपचैट में साउंड नहीं आता है तो इसके लिए अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है और सबसे पहले यहाँ पर आपको है साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप करना होगा एंड इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर फ्रेंड्स और यहाँ से ये दे रखा है रिंग मोड, वाइब्रेशन मोड, साइलेंट मोड। तो यहाँ से आपको रिंग मोड पर रखना है। रिंग मोड पर रखने के बाद आपको साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इन सभी को ऑप्शंस को ऑन कर देना है। यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपके मोबाइल की सेटिंग्स के अंदर ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स नेम से, इस पर आपको क्लिक करना होगा। ये आपके डिवाइस में ऐप एप्लीकेशन ऐप मैनेजर नेम से भी शो हो सकता है। इस पर क्लिक करने के बाद सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल की ऑल एप्लीकेशन शो होगी। यहाँ से स्नैपचैट ऐप पर टैप करना है एंड यहाँ से आपको ये परमिशन वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो माइक्रोफोन वाली परमिशन है इसे यहाँ से फर्स्ट वाले पर क्लिक रखना होगा और यहाँ से अगर कोई भी परमिशन ऑफ हो रखी है तो सभी को यहाँ से ऑन कर देना है। इसके बाद बैक आएंगे। यहाँ पर आपको मोबाइल डाटा एंड वाईफाई वाला ऑप्शन मिलेगा, तो बैकग्राउंड डाटा जो ऑप्शन है इसे यहाँ से ऑन कर देना है अगर ऑफ हो रखा है तो। एंड यहाँ से अब आपको स्टोरेज एंड कैच वाला ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है और क्लियर कैच पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ से क्लियर स्टोरेज या क्लियर डेटा का ऑप्शन भी मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है और क्लियर स्टोरेज क्लियर डेटा कर लेना है और यहाँ से बैक आएंगे। अब फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके करना होगा। अब यहाँ से आपको कम्प्लीटली बैक आना है एंड अब आपको अपने मोबाइल के अंदर प्ले स्टोर ऐप पर ओपन करना है और सर्च बार में सर्च करना है और यहाँ से आपको स्नैपचैट सर्च करना होगा। जैसे आप यहाँ से स्नैपचैट सर्च करेंगे, यहाँ पर अगर स्नैपचैट ऐप आपको अपडेट बता रहा है तो आपको अपडेट पर क्लिक करना है और इसे यहाँ से कम्प्लीटली आपको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद बैक आएंगे। अब आप स्नैपचैट में कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो वहाँ पर है इजीली आपको साउंड प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगी, आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। आई होप वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इन दिस वीडियो।